तो एक लड़की ने टमाटो से क्या चीज बना रही है देखने के लिए अंत तक बने रही है। तो है क्या चीज बना रहा है मुझे भी कुछ मालूम नहीं है। क्या तो खाने के लिए तैयार है, इससे क्या करेगा? तो इसका जूस निकाल रहा है लड़की ने। इसके बाद जूस का क्या करेगा? तो जूस को मिक्सर मशीन में डालकर क्या करने वाली है लड़की? पागल हो गए ना? के बाद ऐसा चमत्कार हो जाती है, आप सोच भी नहीं सकते। तो क्या हुआ इसके बाद देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो कुछ ऐसा चमत्कार हो जाती है जिसके देखने के बाद आपका लाख लाख पैसा बच जाएगा। तो इसके मुंह में फेस का बहुत लाख लाख रुपया बचाने के लिए रेडी है। तो देखिए आप लोग ऐसा क्या करने वाले हैं, तो बहुत अच्छा लगा।